प्राप्त प्रश्न एक और, प्रश्नों के उत्तर टूक में दीजिए पहले नरेंद्र ने अपनी चवनी किसको दे दी क्यों नरेंद्र ने अपनी चवनी रोते हुए लड़के को दे दी क्योंकि उसके पास एक चवनी थी जो कहीं गिर गई थी अगर वह नहीं मिली तो माँ उससे बहुत पीटेंगी इसलिए नरेंद्र ने अपनी चवनी रोते हुए लड़के को दे दी सफलता के क्या क्या आधार है लक्ष्य के प्रति एकाग्रता अविरत अभ्यास कठोर परिश्रम और लगन ही सफलता के आधार है अपने घर में आप माता पिता को कौन कौन से काम में मदद करते हैं तो हम अपने माता पिता के अनेक काम में मदद करते हैं जैसे कि भोजन पकाने में घर के साफ सफाई करवाने में बर्तन धोने में कपड़ा धोने में और अनेक प्रकार के कार्य जो संभव हो पाते हैं अपने माता पिता के लिए करते हैं देश के प्रति हमारा क्या फर्ज है देश के प्रति हमारा फर्ज है कि हम अपनी यहाँ के कायदे कानून का पालन करें देश की व्यवस्था हम ऐसी बनाए जिस पर हमें गर्व हो हम सरकार और स्थानीय प्रशासन को उनके कार्यों में सहयोग दे हम ऐसा कोई भी कार्य न करें जिससे देश की प्रतिष्ठा पर आ जाए और घना बदा विद्यार्थी मित्रों ने कमेंट हो कि सर हमारे सारा में सारा मार्क्स प्राप्त करवा તો વિદ્યાર્થી મિત્રો સારામાં સારા માર્કસ પ્રાપ્ત થાય તો એના માટે દરેક વિષયના પાંચ પાંચ જેટલા જે પેપર છે એ પેપરનો તમારે પેપર શેટ સોલ્યુશન સાથેનો છે એ તમારે તૈયાર કરવો પડે તો આ પેપર શેટ ધોરણ સાત વાર્ષિક પરીક્ષાના આઈએમપી પેપરો કહી શકાય કુલ ત્રીસ થી પણ વધુ પ્રશ્નપત્રો છે સોલ્યુશન સાથે તો આપણે વેડ ડિજિટલ એજ્યુકેશન નામની એપ્લિકેશન ડાઉનલોડ કરશો ગુગલ પ્લે સ્ટોર ઉપર જઈને તો ત્યાંથી મળી જવાના છે તનથી બહાર ધોરણના તમામ વિષયના વિડીયો લેક્ચર સ્વાધ્યાય અભ્યાસની સમજૂતીના વિડીયો પરીક્ષા માટે ઉપયોગી પેપરો એકમ કસોટી સ્વાધ્યાય પોતી પ્રોજેક્ટ બધું જ તો ગૂગલ પ્લે સ્ટોર ઉપર જઈને વેડ ડિજિટલ એજ્યુકેશન નામની એપ્લિકેશન ડાઉનલોડ કરો ઓપન કરશો એટલે આ પેજ ખુલે જેમાં તમારા પોતાના મોબાઈલ નંબર નાખો સેન્ડ ઓટીપી કરો ચાર આંકડાનો ઓટીપી આવશે નાખશો એટલે પેડ કોર્સમાં વિદ્યાર્થી મિત્રો જુદા જુદા પેડ પ્લાન એક્ઝામ પેપરમાં અત્યાર સુધી લેવાયેલી એકમ કસોટીના પેપરો ત્રણ થી બાર માં ત્રણ થી બાર ધોરણના વિડીયો તમારું ધોરણ તમારે પસંદ કરવાનું અને વિષય પ્રમાણે પાઠવા વિડીયો જોઈ શકો છો ચાલો આગળ વધીએ આદમી સચ્ચા હીરા કેશે બન સકતા હૈ મિત્રો વિડીયો પોઝ કરીને લખી શકો છો અથવા તો આ પીડીએફ મેળવી શકો છો માલવજી સીતા શિવાજી કા વધ કરને કે લીધે ક્યો તૈયાર હો ગયા બરાબર તો એ પણ સરસ મજાનો જવાબ લખેલો છે शिवाजी बालक की परीक्षा लेने के बाद क्या करना चाहते थे तो अपनी सेवा में भर्ती करना चाहते हैं डॉक्टर कलाम ने ईमेल से हमें क्या सीख दी है बराबर तो ये मित्रों वीडियो पोस्ट करें लखी सको निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर टूं में दीजिए बेटी की क्या क्या तमन्ना है बेटी की क्या क्या तमन्ना है मनुष्य क्या क्या कर सकता है ओके चलो आगे नीचे दी गई काव्य पंक्तियां का भावार्थ लिखिए जिस तरह आकाश में चांद चमकता है उसी तरह मैं धरती पर चमकूंगी और चारों ओर अपना प्रकाश फैलाऊंगी चारों ओर मेरा यश फैलेगा मैं बेटी हूं मैं किसी से कम नहीं हूं दो में से कोई एक अपूर्ण कहानी को पूर्ण कीजिए एक दिन बीरबल ने अकबर ने बिरबल से पूछा बिरबल दुनिया में सबसे अधिक शक्तिशाली कौन है बिरबल ने क्या कहा होगा कहानी आगे बढ़ाइए तो विद्यार्थी मित्रों सरस मजानी आदि कहानी है બરાબર એ આપણે લખેલું છે ક્લિયર સરસ મજાની ટાઇપિંગ સાથે છે જુઓ ત્રીજું છે ગેન સ્કૂટર કે સાથ કહી ચાલી ગઈ ઉસકે બાદ ગેન કે સાથ ક્યા ક્યા ہوا હોગા સોચ કર બતાવો તો એ પણ વિડિયો પોઝ કરીને લખી શકો છો ઓકે دیے گئے દો વિષય મેસે કોઈ એક વિષય પર પત્ર લખી જઈએ જન્મદિવસ પર દાવત મે આને કે લિયે મિત્રકો નિમંત્રણ પત્ર लिखिए बराबर तो दावत में आने के लिए निमंत्रण पत्र रेडी चलो आने का वादा पक्का ना तुम्हारा मित्र शोर और दूसरा है प्रवास की अनुमति पाने के लिए पिताजी को पत्र लिखिए बराबर पिताजी ने पत्र लिखवा मैंने प्रवास में जवाब अनुमति आपो दिए गए शब्दों का लिंग परिवर्तन करके वाक्य फिर से लिखिए लड़का खेल रहा है लड़की खेल रही है लड़की ने अपनी बचपन की बातें बताई लड़के ने अपनी बचपन की बातें बताई शेर का मुंह खोलकर उसने दांत तोड़ दिए शेरनी का मुंह खोलकर उसने दांत तोड़ दिए दिवाली के दिन सेठ ने नौकर को तोहफा दिया दिवाली के दिन सेठानी ने नौकर को तोहफा दिया, दिया। बारिश होने पर मोर नाचने लगा बारिश होने पर मोर नी नाचने लगी हाथी पानी पी रहा हाथी नी हाथीनी पानी पी रही है अगर विशेषण भेद बताइए वरदराज चतुर बालक था चतुर वाचक विशेषण। गौरव तीसरी कक्षा में पढ़ता है तीसरी का संख्या वाचक विशेषण राहुल थोड़ी चीनी लेकर आया थोड़ी अनिश्चित प्रमाण वाचक यह पेंसिल हिरल की है यह सार्वनामिक विशेषण राधा ने चाय में थोड़ा दूध डाला अनिश्चित प्रमाण वाचक निम्नलिखित वाक्यों में से जिस शब्द से क्रिया के काल का पता चलता हो उस शब्द को रेखांकित करके काल बताइए आज स्कूल में छुट्टी है वर्तमान काल मैंने उसे फल दिए भूतकाल हम पहले सूरत में रहते थे भूतकाल मैं बस में जा रहा था भूतकाल यह विद्यालय जा रहा है वर्तमान काल नीचे दिए गए परिच्छेद का मातृभाषा में अनुवाद करके लिखिए एक सुसज्जित खंड शिवाजी एक पलंग पर सुई रहा है सामने भवानी माता चित्र लटकी रही है

दिए गए प्रश्न के उत्तर लिखिए तो मित्रों काव्य है है आधार का प्रश्न तो इस काव्य में कवि किसको फोड़ देने की बात करते है इस काव्य में कवि पर्वत पहाड़ों को फोड़ देने की बात करते है मनुष्य चाहे तो नदियों के मुख के साथ क्या कर सकता है नदियों के मुख को मोड़ दे सकता है मनुष्य ने धरती को किस से जोड़ देने की बात की है मनुष्य ने धरती को अंबर से जोड़ देने की बात की है समानार्थी शब्द पृथ्वी धरती धरती पृथ्वी धरा वरदान अभिशाप नीचे दिए गए शब्दों के आधार पर कोई दो चुटकुलों का निर्माण कीजिए दुकानदार ग्राहक बराबर तो ग्राहक दुकानदार और ग्राहक, ग्राहक दुकांदार, ग्राहक दुकानदार दुकानदार का संवाद है न्यायाधीश और चोर तो न्यायाधीश और चोर का संवाद है प्रश्न नीचे दिए गए भाव पत्रक को देखकर प्रश्नों के उत्तर लिखिए मित्र बराबर आ रीते आप होटल में जाते हैं तो क्या क्या खाते हैं रोटी सब्जी छा सलाद आदि खाते हैं आप जो गुजराती थाली लेते हो कितना मूल्य देना पड़ता है सिक्सटी फाइव रुपीस आप जीरा राइस और दाल फ्राई खाते हो तो कितना मूल्य देना पड़ेगा फिफ्टी फाइव रूपीस होटल बच्चा पार्टी में आइसक्रीम मिलती है नहीं मिलती है दो ग्रीन सलाड के लिए कितना दाम देना पड़ेगा थर्टी रुपीज आप सब लोग दस छाछ लेते हैं तो कितना दाम देना पड़ेगा पचास रुपीस नीचे दी गई समय सारणी को देखकर प्रश्नों के उत्तर लिखिए तो आज समय सारणी राधनपुर बस डिपो पालनपुर विभाग का है बराबर तो विद्यार्थी मित्रों सरस मजा प्लेटफॉर्म हम प्लेटफॉर्म विषय महिती है काले रंग से लिखित रूट का क्या मतलब है काले रंग से लिखित रूट का लोकल बस सूचित करता है लाल रंग से लिखित रूट का क्या मतलब है लाल रंग से लिखित रूट एक्सप्रेस बस सूचित करता है समय सारणी में राधनपुर बस डिपो के किस विभाग की बात की है समय सारणी में राधनपुर बस डिपो के पालनपुर विभाग की बात की है प्लेटफॉर्म नंबर वन पर कहां कहां की बसें लगेगी प्लेटफॉर्म नंबर वन पर वाराही रापर की बसें लगेगी प्लेटफॉर्म नंबर, बस नंबर दो से कहां कहां जाने की बस मिलेगी प्लेटफॉर्म नंबर दो से भूज मांडवी की बस मिलेगी समी संखे जाने की बस किस प्लेटफॉर्म से मिलेगी प्लेटफॉर्म नंबर तीन से मिलेगी તો આ રીતે વિદ્યાર્થી મિત્રો સરસ મજાનું આપણે સોલ્યુશન તમે કહેતા હતા કે સર પેપર મોકલીશું તો ક્યાં મોકલવાનું છે હું તમને સમજાવી દઉં નેવું ત્રાણું પિસ્તાલીસ છ પિસ્તાલીસ જે આપણો એનો વોટ્સએપ નંબર છે એમાં તમારે પીડીએફ કે વ્યવસ્થિત ફોટા પાડી અને તમારે પેપર મોકલવાનું છે જે પેપર આપણે ક્યાં મૂકીશું એક્ઝામ પેપરમાં ફ્રીમાં મૂકીશું ફ્રીમાં હો ભાઈ તમારા પેપર છે એટલે એટલે ફ્રીમાં તમે જુદા જુદા જિલ્લાના પેપર જોઈ શકો બરાબર કે કયા પ્રમાણે પેપર છે એટલે તમને સારામાં સારા માર્ક્સ પ્રાપ્ત કરવામાં પણ મદદરૂપ થઈ શકે ઓકે તો અહીંયા સુધી આપણે રાખીએ વિદ્યાર્થી મિત્રો બધાનો ઓલ ધ બેસ્ટ અસ્તુ જય હિન્દ જય ભારત